हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो गाइस ये देखिए, ये मुर्गी भी जो है कुड़ुक पे बैठा है, खुद से अंडा देके खुद से बैठ गया है। इधर जो है दूसरे मुर्गी ने भी अंडा दिया है, लेकिन ये सब अंडे एक साथ लेके बैठ गया है। ये देखिए, ये भी जो है चावल के भूसे के ऊपर ही बैठा है कुड़ुक पे। तो गाइस इसके पहले भी एक मुर्गी इधर ही कुड़ुक पे बैठा था। ये देखिए, हाथ भी लगाने को नहीं दे रहा है ये। एक बार देख लेता हूँ ये कितना अंडा लेके बैठा है इधर। तो ये 2 अंडा जेब में रख लेता हूँ गाइस, कुछ भी मैं ट्रे वगैरह नहीं लाया हूँ। तो ये तो पूरा गुस्सा हो रहा है। ये देखिए, 2 3 4 5 6 अंडा। तो गाइस मैं 6 अंडा ऑलरेडी निकाल चुका हूँ इसके नीचे से। अभी है 7, एक और एक अंडा है, 7 हो गया है। अभी देखता हूँ और है क्या नहीं। तो गाइस सब खाली हो गया है, अभी नहीं है। तो शायद ये अकेले ने नहीं दिया है, दूसरा मुर्गी भी इधर बैठता है। वो इधर जो है दूसरा मुर्गी भी बैठता है, वो सब मिलके दिया है। तो गाइस ये जो है प्योर देसी मुर्गी है। ये जो है असील से भी बहुत अच्छा चूजा निकलता है। तो इसको भी हम कुड़ुक पे बिठाएंगे, लेकिन अभी नहीं बिठाएंगे। शायद 1-2 दिन हुआ है ये कुड़ुक पे बैठ के, मैं जो है उतना ध्यान नहीं दिया था। तो अभी एक 5-6 दिन बाद इसको बिठाएंगे अंडे पे, क्योंकि 5-6 दिन जाने के बाद ये जो है अच्छे से कुड़ुक पे आ जाएगा। और ये प्योर देसी मुर्गी है, ये भी जो है बहुत अच्छा चूजा निकलता है। मैं पहले ही आप लोगों को बता चुका हूँ। तो इसीलिए मैं कभी भी जो है देसी मुर्गी कुड़ुक पे बैठे तो मिस नहीं करता हूँ, वो ज़रूर मैं अंडे पे बिठा देता हूँ। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। इसको अभी इधर रहने देते हैं, बाद में लेके जाएंगे इधर से उठा के।